बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माय रिस्पेक्टेड ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, वेलकम टू द प्रोग्राम ऑन द स्पेशल ओकेजन ऑफ ईद मुबाहला। द 24th ऑफ ज़िलहज मार्क्स द एनिवर्सरी ऑफ ऑस्पिशियस ओकेजन ऑफ ईद मुबाहला। This is the day of victory of Muslims over Christians. The event of Mubahala occurred in the 10th of Hijra, where the Prophet Muhammad, peace be upon him, called for invoking a curse to reveal who was lying about the religious differences. The initial effort was to invite Najrani Christians to Islam and acknowledgement of Muhammad as a prophet. The Christians refused to accept Muhammad's teaching about Christ and refused by denying their beliefs. The Prophet Muhammad, peace be upon him, suggested to invoke a mubahala regarding their refusals and included his Ahlul Bayt alayhi salam in the call to invoke a curse. Today's program is being set up by Takvir-e-Zibi Sadat and Sadat-e-Amroha community. The descendants of Hazrat Sharfuddin Shah Vilayat Rahmatullah Alayh and Hazrat Ashraf Danishmand Rahmatullah Alayh. I give them regards for arranging this event and welcome you all once again to this program. And we will start this program with the recitation of Quran-e-Majeed. And for this purpose, I would like to invite Sayyida Tainiyat Noor Rizvi from Gujarat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'taynakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna sha'niyaka huwal abtar. Inna allaha wa malaikatahu yasalluna ala nabi. Ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. Sadaqallahul aliyul azim. अस्सलामुन अलैकुम, आप सभी को ईद मुबाहला बहुत बहुत मुबारक हो। मैं आपके सामने एक कसीदा सुनाने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह एक है, पंज तन पाँच हैं, इमाम बारह है, मासूम चौदह हैं। अल्लाह एक है, पंज तन पाँच हैं, इमाम बारह है, मासूम चौदह हैं। पहले इमाम अली हैं लकब जिनका मुर्तज़ा, और दूसरे हसन हैं लकब जिनका मुजतबा, और तीसरे हुसैन शहंशाह करबला। माँ फातिमा है जिनकी लकब जिनका सैयदा। अल्लाह एक है, पंज तन पाँच हैं, इमाम बारह हैं, मासूम चौदह हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वज़्ज़ा। After this, inviting Sayyida Fatima Abbas Naqvi from Karachi. मैं दिल नहीं दूंगा,
इस्लाम ने ज़हरा की फ़ज़ीलत में कहा है, इस्लाम ने ज़हरा की फ़ज़ीलत में कहा है, मैं दीने मोहम्मद हूँ, मेरा दीन है ज़हरा। With this, I am inviting Sayyida Jozi Shabbir Naqvi from Sahibabad. Assalamu alaikum. मैं सबसे पहले ईद मुबारक की मुबारकबाद इमाम ज़माने को पेश करती हूँ और उसके बाद आप सबको ईद मुबारक की मुबारकबाद देती हूँ। मैं आपके सामने कुछ अंदाज़ पेश करना चाहती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली अली किया करो, अली अली किया करो, मैं कह रही हूँ दोस्तों, मैं कह रही हूँ दोस्तों, अली अली किया करो, अली अली की धुन में सारा मगन रहा करो, अली अली की धुन में सारा मगन रहा करो, अली अली किया करो, मैं बेनियार दुनिया से, मैं बेनियार दुनिया से, मेरी तरह जिया करो, मेरी तरह जिया करो, अली अली किया करो, जो दिल कहे किया करो, जो दिल कहे किया करो, किसी से मत डरा करो, किसी से मत डरा करो, अली अली किया करो, बुग्ज़े अली है ला इलाज, बुग्ज़े अली है ला इलाज, कहाँ था ना ये हमने, इस मर्ज़ की दवा करो, इस मर्ज़ की दवा करो, अली अली किया करो, जोजी डरे सैयद है ये, जोजी डरे सैयद है ये, जोजी वक्त दुआ है ये, जोजी वक्त है दुआ ये, तुम भी अब दुआ करो, तुम भी अब दुआ करो, अली अली किया करो। मैं आपको फिर से ईद मुबारक की मुबारकबाद दे रही हूँ। द मुबाहला इवेंट वॉज एन इंडिकेशन दैट दीज फोर वर डियरेस्ट टू प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम अमंगेस्ट मुस्लिम्स। मोर ओवर विद इस्लाम इटसेल्फ वॉज एट स्टेक। Prophet Muhammad, peace be upon him, was expected to bring forward those who best represented Islam and its values. Bibi Fatima Salamullah Alaiha, Imam Ali Alaihi Salam, Imam Hussein Alaihi Salam and Imam Hassan Alaihi Salam received this unique privilege. After this, I would like to invite Sayyida Shwai Zahra Naqvi from Amroha for the poetry recitation with her mesmerizing voice. Assalamu alaikum. Ye kalam azim Amrohi sahab ka hai jo main aapke samne padhne ja rahi hu. Jahan mein seerat o kirdaar yaksan hai जहाँ में सीरत ओ किरदार यकसां है बस एक घर का मोहम्मद का अली का फातिमा शबीर ओ शबर का जहाँ में अभी तक नाम से है दर के मैदान का उठता है अभी तक नाम से है दर के मैदान का उठता है ओहद का जहाँ में सीरत ओ किरदार यकसां है बस एक घर का नुसैरी का खुदा है ना खुदा मेरा तो क्या डर है नुसैरी का खुदा है ना खुदा मेरा
The Islamic sources offers various explanation to the outcome. The event is commemorated annually on the 24th of Zilhaj and is an inceptual argument for the Shias in proving that the Ahlul Qissa, that is the people of clock, were the Ahlul Bayt alayhi salam, that is the people of household of Prophet Muhammad, peace be upon him, which is mentioned in the Quran. Now I am calling Sayyida Maheen Zehra from Karachi for the poetry recitation. मखलूक के सुल्तान की तस्कीन है जहरा, मखलूक के सुल्तान की तस्कीन है जहरा, यासीन भी कहती है कि यासीन है जहरा। टू कंटिन्यू द प्रोग्राम आई एम इनवाइटिंग सैयदा अबीहा रिजवी फ्रॉम कराची। अल्लाह हाफिज।
اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد ہے علی ممبر نشین اور جشن کا سامان ہے رہلے دشت خون پہ گویا بولتا قرآن ہے کر رہے ہو شیخ ایمان ابو طالب پہ شک صاحب ایمان کا بیٹا کل کا کل ایمان ہے ہے نظر کی آخری حد تک ہجوم میں کشا ساقی کوثر ہے ساقی موسم باران ہے عشق ہے اس میں محمد عشق ہے اس میں علی اس حقیقت کا دل عشاق کو عرفان ہے فیصلہ ہے یہ میرے خالق میرے معبود کا اب علی ہر ایک صدی ہر عہد کا سلطان ہے گونجتی ہے چہر سوا تمام نعمت کی صدا ممبر حق پہ میرا مولا متقیان ہے اللہم صلی علی محمد والی The Christians were surprised and according to tradition they decided not to invoke a curse on Muhammad and on his family. They instead asked for peace by offering Muhammad tribute in return for protection. To continue the discussion of this event, I would like to call Sayyida Shiri Naqvi Sahiba from Amroha for the poetry recitation. اب میں چند اشعار عید مباحلہ کی نظر کرنا چاہتی ہوں. بدرو حد سے یوں بھی ہے بالا مباحلہ بدرو حد سے یوں بھی ہے بالا مباحلہ کرنے چلی ہے فاطمہ زہرا مباحلہ کرنے چلی ہے فاطمہ زہرا مباحلہ اسلام ہار جاتا صداقت کی جنگ میں اسلام ہار جاتا صداقت کی جنگ میں مل کر بھی کل مدینہ جو کرتا مباحلہ بدرو حد سے یوں بھی ہے بالا مباحلہ بن جاتا ایک پل میں مدینہ بھی کوہِ طور بن جاتا ایک پل میں مدینہ بھی کوہِ طور جل جاتی کائنات جو ہوتا مباحلہ جل جاتی کائنات جو ہوتا مباحلہ بدرو حد سے یوں بھی ہے بالا مباحلہ وہ تو نساء انا کے سبب بطول ہم تیرا کیا احترام کرتے ہیں بطول ہم تیرا کیا احترام کرتے ہیں یہ حق ادا تو رسول انام کرتے ہیں زمانے والے تیرا احترام کیوں نہ کریں زمانے والے تیرا احترام کیوں نہ کریں تجھے رسول بھی اٹھ کر سلام کرتے ہیں ناؤ آئی ایم انوائٹنگ ویکار فاطمہ فرام لکھنؤ اللهم صل على محمد وآل محمد وجل جلاله
नबी से अर्श पर जो बोलता है, नबी से अर्श पर जो बोलता है, वो दर पर डाली है या खुदा है, वो दर पर डाली है या खुदा है। ये केस की बो चुरा लाई है देखो, ये केस की बादे सबा है, मौत आज जो बादे सबा है। जचा खाना बना डालो अली का, जचा खाना इसी के वास्ते काबा बना है, इसी के वास्ते काबा बना है। नबी से अल्लाहुम्मा सल्ल अला मोहम्मद वाले मोहम्मद, नबी का मुझको, नबी का फख्र से कहना कि मुझको बुतों का तोड़ने वाला मिला है, बुतों का तोड़ने वाला मिला है। ये दुनिया को बताए आज मरियम, ये दुनिया को बता दे आज मरियम, अगर ईसा को ये रुतबा मिला है, मिला है। मधा ख्वानी नकी उनकी करो तुम, मधा ख्वानी नकी उनकी करो तुम, जो गहवारे में अजगर चीरता है, जो गहवारे में अजगर चीरता है, नबी से अर्श पर जो वो After this, I am inviting Sayyida Farhat Abid Rizvi from Karachi. She is the famous poet of Ahle Bayt alayhi salam. मैं सब बहनों को ईद मुबारक की मुबारकबाद पेश करती हूँ और इमाम ज़माना अलैहि सलाम को भी ईद गदीर और ईद मुबारक की मुबारकबाद पेश करती हूँ। अपना कलाम, ताज़ा तरीन कलाम ईद गदीर और ईद मुबाहला के हवाले से जो लिखा है आप सब लोगों की नज़र करती हूँ। इसका मतलब है, एक दुरूद पढ़ दीजिएगा सब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। हुसैनियों के
लिए शफात हुसैनियों के लिए शफात गदीर भी है मुबाहला भी मुनाफिकों के लिए कयामत मुनाफिकों के लिए कयामत गदीर भी है मुबाहला भी हुसैन। द मॉर्निंग ऑफ 24th ऑफ ज़िलहज प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम एमर्ज एट द अपॉइंटेड टाइम। ही बॉट ओनली सेलेक्टेड मेंबर्स ऑफ हिज फैमिली कैरिंग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इन हिज आर्म विद इमाम हसन अलैहिस्सलाम होल्डिंग हिज हैंड एंड बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा वाज बिहाइंड प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम एंड इमाम अली अलैहिस्सलाम वाज बिहाइंड बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा। द ट्रेडिशंस मार्क दैट द क्रिश्चियंस वर सरप्राइज्ड व्हेन दे सॉ मोहम्मद्स फैमिली दैट इज इमाम अली अलैहिस्सलाम बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा इमाम हसन अलैहिस्सलाम एंड इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एकम्पनिंग मोहम्मद। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट अवर स्पेशल गेस्ट शी इज़ द वर्ल्ड फेमस पोएट सैयदा परवीन हैदर साहिबा फ्रॉम कराची। मुबाहला के हवाले से कुछ चंद अशआर रज़ा जवाद साहब की फरमाइश पे कहें ताज़ा बिल्कुल कि निशाती रूह का सामा है औलिया के लिए निशाती रूह का सामा है औलिया के लिए ये कहकशाएं तो रोशन हैं अंबिया के लिए ये कहकशाएं तो रोशन है अंबिया के लिए और ये सैयदा हैं ये हसनैन ये अली ये रसूल ये सैयदा हैं ये हसनैन ये अली ये रसूल रसूल लाए हैं जिनको मुबाहला के लिए रसूल लाए हैं जिनको मुबाहला के लिए और यही हैं मुंतखिबे किरदगार फ़ख्रे बशर यही है मुंतखिब किरदगार फ़ख्रे बशर चुने गए हैं जो तथहीर की रिदा के लिए चुने गए हैं जो तथहीर की रिदा के लिए पनाहे खालिके कुल में हैं हामिलाने किसा पनाहे खालिके कुल में हैं हामिलाने किसा ये जीस्त करते हैं खुशनूदिए खुदा के लिए ये जीस्त करते हैं खुशनूदिए खुदा के लिए और पड़ेगी देखना लानत खुदा की झूठों पर पड़ेगी देखना लानत खुदा की झूठों पर उठेंगे दस्ते मुताहर जो बद्दुआ के लिए उठेंगे दस्ते मुताहर जो बद्दुआ के लिए और फरोजा होते हैं गुल हो के ताके हस्ती पर फरोजा होते हैं गुल हो के ताके हस्ती पर चरागे आले पयंबर नहीं हवा के लिए चरागे आले पयंबर नहीं हवा के लिए जो जुल अशीरा से आए हैं खुम के मैदान तक जो जुल अशीरा से आए हैं खुम के मैदान तक वही चुनीदा हैं मीलादे मुर्तजा के लिए वही चुनीदा हैं मीलादे मुर्तजा के लिए और तेरे नसब में कजी है मरीज बुग्ज़े अली तेरे नसब में कजी है मरीज बुग्ज़े अली तबीब ढूंढ ले इस मर्ज की दवा के लिए तबीब ढूंढ ले इस मर्ज की दवा के लिए और ये काजमैन नजफ सामराओ कर बुबला ये काजमैन नजफ सामराओ कर बुबला
है लाइलाज मरीजों। The Christians returned to the places they were staying. Their leaders Al-Sayyid Al-Aqib advised them by saying, "If he challenges us with his people, we accept that challenge, for he is not a prophet. But if he challenges us with his family, we in particulars, we don't accept that, for he is not going to put forward his family unless and until he is truthful." Continuing the program forward, I would like to invite Khatibah Sani Zahra Salamullah Alaiha, Mohtarma Sayyida Rizvi Sahiba from Behraij. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, Wassalatu Wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen, Sayyidina wa Nabiyyina wa Shafiyyina bil Qasim Muhammad, Ahle Baytihi Tayyibin At-Tahirin Al-Masumeen, Amma Ba'd, Faqad Qala Allahu Tabaraka wa Ta'ala, Fil Quran Al-Majeed wal Furqan Al-Hamid, Bismillahir Rahmanir Rahim, Faqul نبو تالو وابنانا وابناكم ونسانا ونساكم وانفسنا وانفسكم ثم نبته لعنة الله على الكاذبين. میں اس جشن فتح کے موقع پر یہاں پر موجود سامعین کی اور اس کی ارتقا کرنے والوں کی، اس کی ابتدا کرنے والوں کی، آرگنائزرز کے شکر گزار ہوں، اور ساتھ ہی میں یہ دعا کروں گی کہ یہاں پر جو بھی موجود ہیں یا سننے والے ہیں ان کی حاضری کو بی بی فاطمہ زہرا قبول کرنا. یہ آیت نازل ہوئی مدینے میں، واقعہ مدینے میں ہوا، آیت اتر کر آئی قرآن میں. مذہب اہل بیت یوں کہہ دوں کہ وہ ہے جو قرآن کی زبان ہے اور 14 کا فرمان ہے. قرآن مجید میں پروردگار عالم کہہ رہا ہے اتقوا اللہ کونوا مع الصادقین، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. ہم تلاش کرتے ہیں کہ ہمیں حق مل جائے. کیا کہتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم، ہر وقت کی نماز میں کہتے ہیں، لیکن صراط مستقیم ہم نہیں تلاش کرتے ہیں. بھائی قرآن میں پروردگار عالم اس آیت کو نازل کر رہا ہے اور رسول لے کر جا رہے ہیں پنجتن کو. عیسائیوں میں کا ایجنڈا کیا تھا؟ انہوں نے فاطمہ کی عصمت پہ انکار نہیں کیا تھا، علی کی ولایت پہ اعتراض نہیں کیا تھا، حسن اور حسین کی سرداری پہ اعتراض نہیں تھا. اعتراض کس پہ تھا؟ محمد اللہ کے رسول نہیں ہے، محمد نبی نہیں ہے اللہ کے بھیجے ہوئے، قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے. انکار کیا تھا کہ وہی کوئی نہیں آئی. رسول پنجتن کو لے کر جا رہے ہیں، لیکن یہ کیوں لے کر جا رہا ہے میرے معبود؟ آپ کو سمجھ میں آیا؟ اللہ یہ کہہ رہا ہے اتقوا اللہ کانوا مع الصادقین، کہ صادقوں کے ساتھ میں ہو جاؤ. اللہ نے یہ کہا کہ صادقوں کے ساتھ میں ہو جاؤ. اب یہاں پر چلتا رہا مناظرہ، مباحثہ چلتا رہا، کوئی ماننے کو نہیں تیار تھے. وہ سردار جو تھے تینوں عیسائیوں کے، وہ ماننے کو جب نہیں تیار ہوئے تو رسول نے مناظرہ کرایا. رسول نے مناظرے کے بعد مباحثے میں پنجتن کو لے کر جا رہے ہیں. یہاں تو سچوں کے لیے اللہ کہہ رہا ہے، یہاں رسول مباہلے میں لے کر جا رہے ہیں. ہم صراط مستقیم تلاش کرتے ہیں، اہدنا صراط المستقیم. قرآن نے کہا ہے اہدنا صراط المستقیم، لیکن قرآن میں آپ آ جائیے سورہ یاسین میں آ کر دیکھیے سورہ یاسین کیا کہہ رہی ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، کہ یہی یاسین ہیں، یہی سردار ہیں. لیکن کیا رسول کی شان ہے؟
रसूल को सरदार बता रहा है। लेकिन यहाँ जो सरदार जा रहे हैं, या आप गौर करिए, कोई भी काफिला जाता है उसका तरीका क्या होता है, काफिले में एक सरदार होता है आगे और पीछे कारवान होते हैं। लेकिन यहाँ पर सारे के सारे जो भी जा रहे हैं वो सरदार हैं। मेरा रसूल नबियों का सरदार, कोई है वलियों का सरदार, हसन और हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार, और बीबी फातिमा सैयदतुन निसाइल आलमीन जमीन और आसमान पर औरतों की सरदार हैं। तो सरदार सारे के सारे सरदार जा रहे हैं, सारे के सारे रहबर जा रहे हैं। कुरान में परवरदिगार कह रहा है इन्नका लमिनल मुरसलीन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब ये यही मुरसल हैं, अब ये यही मुरसल हैं, और इनके दामन को पकड़ लो। लेकिन फिर आगे आकर देखिए कि अल्लाह ने ये कहा इन लानतुल्लाह अलल काजिबीन, कि काजिबों पर लानत होगी। कुरान की आयत ये कह रही है। तो रसूल ने भाई बात को हम ये कहें कि झूठे पर लानत, या हम ये कहें सच्चों पर रहमत, तो झूठों पर लानत भेजने के लिए अल्लाह ने कहा सच्चों को हम सामने लाकर बताते हैं। वबनाना वबनाकुम वनिसाना वनिसाकुम वानफसना वानफसकुम सुम्मा नक्तहिल लानतुल्लाहि अलल काजिबीन। तो अल्लाह ये बता रहा है कि देखो सच्चे यही हैं, इनके दामन को पकड़ लेना। आप जब तुम इनके साथ को पकड़ लोगे, इनके दामन को पकड़ लोगे, तो कभी तुम गुमराह नहीं होने पाओगे। अजीजो बुतूल वो हैं मस्जिद में, सबने सबके चेहरों को देखा होगा, चारों पंजतन में से चार चेहरे देखे हुए थे, लेकिन कोई एक चेहरा ऐसा था जो नहीं देखा था। जब मुबाहला में आए ये पंजतन, तो वो चेहरा बुतूल का था, जिसको देखने के बाद ये कहा कि ये अगर पहाड़ को भी इशारा कर देंगे तो पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। अजीजों आले मोहम्मद का वो किरदार है, बुतूल हमारी वो हैं, मुकद्दसा हैं, ताहिरा हैं, सैयदा हैं, ज़किया हैं। इनके किरदार की बुलंदी, ये अली के हमसर हैं, अल्लाह ने बुतूल इनको भी बनाया है। बुतूल जनाबे मरियम भी हैं, लेकिन एक फर्क है बीबी मरियम में और बीबी फातिमा जहरा में, कि बीबी मरियम वो हैं जिनके लिए खाना अर्श से आता था। जनाबे जकरिया जब खोल कर देखते थे दरवाजे को, तो खाना रखा रहता था, पान रखे रहते थे। लेकिन बीबी फातिमा जहरा वो हैं कि जिनके घर में रोटियां पकती हैं तो मलक आकर लेकर चले जाते हैं। इनके दरवाजे पे अर्श वाले भी फकीर हैं और फर्श वाले भी फकीर हैं। हमारी बीबी का किरदार वो है कि इनके किरदार को हम देखकर हम उससे अपने किरदार को संभाल लें, हम इनके किरदार से अपने किरदार में वो झलक पैदा कर सकते हैं, वो रमक पैदा कर सकते हैं। हम बीबी फातिमा जहरा के किरदार को, यानी इनका दर सैयद कौनैन का वो दर वो है कि जहां पर आके रसूल को रुकना पड़ता है, जबरील को झुकना पड़ता है, और सितारे को टूट के गिरना पड़ता है। वन नजमे ऐसा हवा मा जल्ला साहेबकुम व मा गवा। बस मैं इख्तिताम करते हुए अपनी गुफ्तगू को, इख्तिताम में मैं ये कहना चाहूंगी कि बीबी फातिमा जहरा को, बीबी मरियम को, कि शादी परवरदिगार आलम ने बीबी मरियम को अल्लाह की तरफ से बेटा इसलिए अता किया, बीबी मरियम बुतूल थी, बीबी फातिमा जहरा भी बुतूल थी, लेकिन हैं पयम है कायनात में बीबी फातिमा जहरा का कोई हमसर ना हो सके, अल्लाह ने इसलिए फातिमा जहरा को अलग कर दिया है। अली और भी मासूम में हैदर के सिवा फातिमा कोई नहीं बिनते पयंबर के सिवा। अजीजान ग्रामी, बस मेरी गुफ्तगू इख्तिताम हो गई कि परवरदिगार आलम ये नहीं चाहता था, परवरदिगार आलम ने बता दिया कि देखो फातिमा का कोई सानी नहीं हो सकता है सिवाय अली इब्ने अबी तालिब के। अगर मरियम की को कुआरी न रखता परवरदिगार आलम, बीबी मरियम को अगर कुआरा न रखता, तो उसे अली का जैसा एक सानी पैदा करना पड़ता। अल्लाह ये नहीं चाहता था कि फातिमा के लिए जो अली जैसा हमसर है, ऐसा कोई हमसर हो न सके। अख्तिताम गुफ्तगू में मैं दुआ के लिए हाथ उठाऊंगी, बारे लाह सबकी इबादतों को कबूल करना, हम शियाने अली इस राह पे चले कि हमारे इमाम जमाना को कभी हमसे शर्म। A vote of thanks for the chief organizer of this event, Sayyida Masuma Al-Hamidi from USA. And lots of thanks for our special guest,
सैयदा परवीन हैदर फ्रॉम कराची एंड खतीबा सानिये जहरा सलामुल्लाह अलैहा मोहतरमा सैयदा रिजवी साहिबा फ्रॉम बहराइच।